नेटफ्लिक्स पे एक मैंने कोरियन मूवी देखी है, द ग्रेट फ्लड। ये साईफाई मूवी है। अगर आप लोगों में से भी कुछ लोगों ने देखी हो तो प्लीज़ यार मुझे समझा देना। मेरे तो बिल्कुल ऊपर से निकल के चली गई। हम कह रहे थे हो क्या रहा है। एक बिल्डिंग में एक लड़की रहती है अपने 6 साल के बेटे के साथ। उसका 6 साल का बेटा जो है वो क्रिएट किया गया है, काइंड ऑफ अ रोबो है, और वो हमेशा 6 साल का ही रहेगा। कुछ एक्सपेरिमेंट्स चल रहे हैं और उसके बीच में जी बिल्डिंग पूरी फ्लड आ जाता है। पूरी बिल्डिंग पानी से भरती चली जा रही है। वो लड़की पता नहीं कितनी बार डुबकी लगाती है पानी में, फिर बच जाती है, उसमें से निकल के आती है। उसके टी शर्ट के ऊपर एक नंबर है, वो बार बार बदलता जा रहा है। यार प्लीज़ किसी ने अगर ये मूवी देखी है ना तो मुझे इसका मतलब समझा दो। मेरे बिल्कुल ऊपर से चली गई।